अपने YouTube चैनल एच डी कंप्यूटर। जय हिंद दोस्तों, मैं सनी स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल एच डी कंप्यूटर क्लासेस पे। कैसे हैं आप सब बताएंगे। आज हम लोग टाइपिंग का प्रैक्टिस नंबर 3 कर रहे हैं, जिसमें देखिए आज क्या किया जाए। इंग्लिश का और हिंदी का आज दोनों का किया जाएगा टाइपिंग। देखते हैं आज इंडिया टाइपिंग पर। इंडिया टाइपिंग जूनियर असिस्टेंट का ही मारेंगे। कल परसों ले यूपी पुलिस का मारा जाएगा टाइपिंग। फर्स्ट इंग्लिश पे चलते हैं, देखते हैं। पहला नंबर, आप कीवर्ड के होम रो पर सभी उंगली को रखिए, ए से ASDF पर। चलिए शुरू करते हैं। स्ट्रेस मैनेजमेंट किया जाए। चलिए आज स्ट्रेस मैनेजमेंट ही किया जाए, देखते हैं कितना मेरा जाता है आज इसमें। देखते हैं कितना जाता है स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए। स्ट्रेस मैनेजमेंट में किया जाए STREWS इज COMPLEX that can be defined in SEBERAF WAYS HOWEBER, put TOGETHR how together it is the WEAR and TEAR of everyday. STREWSMANAGEMENT can be DEFINED as a WIDE SPECTRUM of TECHNIQES and PSYCHOTHERAPIES to CON PROL PERSON persons CSTREWSCLEBEL label ESPECLECIAWLYCHRON ISTREWS EWF and TECHNIQES TREWSMANAGEMENT HELP and INDIBIDUAL BREAK break the HOLD that STREWS has on their LEBES leaves this in TURN turn HELPS PEOPLE in LEADNG HEL ALTH IER health HAPPER PIER hyper and MORE PRODUCTIVE LIFE STYLE style yes LIFE STYLE style the INCREASINGLY गलत हो रहा INCREASINGLY BG BES that EOPLE CHWSC 2 LIBE TODAY CAUSC ILOT of STREWS on their MINDS CSTREWS is IMETALTENSION that is CAUSCD by TAXING taxing DEMANDING and BURDENSOME CIR CUM STANCES STREWS STREWS AWFECTS ONE MENTL STREWS STREWS and MO and has
ADBERTEWFECTS on their PHYSICL physical HEAL health WHN RPRFON EGHIGHLY STREWCT STREWSED HORMONE हार्मोन KNON IHCORTIFOL LEACDINTO the BLWDSTREAM STEM SUPRE SING the PROPER proper FUNC TION ING of ONE DIGESTIBE आदि PRODUCTIBE and MIIWMUNE systems। देखिए 37 वर्ड पर मिनट गया है, क्योंकि आज गलत हो गया, बहुत बार बैक स्पेस आज लेना पड़ा, नहीं कम से कम 40-40 की स्पीड आसपास जाता, 40 प्लस जाता। अभी फिर से एक बार ट्राई किया जाएगा। चलिए हिंदी का मारते हैं, देखते हैं हिंदी में कितना जाता है। यूपी ट्रिपल SSC जूनियर असिस्टेंट का टाइपिंग आज हिंदी में करने, देखे कितना हिंदी का जाता है। हिंदी पर मंगल फ़ॉन्ट ही मारूंगा मैं। हिंदी मंगल फ़ॉन्ट, मंगल फ़ॉन्ट, मंगल फ़ॉन्ट। मंगल फ़ॉन्ट पे नाम देखते हैं, इसका हिंदी वाला कितना जाता है। हिंदी का देखिए, शक्ति ज्ञान, ज्ञान शक्ति कुछ। चलिए राष्ट्रवाद हिंदी दिवस पे माना जाए, सबसे ठीक है। हिंदी दिवस हर साल कब आता है, यही सब दिया हुआ है, देखते हैं इसमें कितना जाता है। हिंदी दिवस हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इस दिन भारत की संविधान सभा ने देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदू भाषा को भारत गणराज्य की आधिकारिक भाषा घोषित किया था। भारत की वीडियो स्टार्ट बनाओगे। संविधान सभा ने 14 सितंबर लगा 1949 75 का 86 को भारत गणराज्य की आधिकारिक भाषा के रूप में हिंदी को अपनाया। हालांकि इससे 26 जनवरी 1950 को देश के संविधान द्वारा आधिकारिक भाषा के रूप में इस्तेमाल करने के विचार को मंजूरी दी गई। हिंदी को आधिकारिक
आधिकारिक भाषा के रूप में इस्तेमाल करने के दिन को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत पश्चिमी रीति रिवाजों से बहुत प्रभावित है। भारतीय वहाँ के लोगों की तरह पोशाक पहनना चाहते हैं, उनकी जीवन शैली का पालन करना चाहते हैं, उनकी भाषा बोलना चाहते हैं और इसके अलावा हर चीज सही तो है वो चीज सही तो लिखा है। उनके जैसा बनना चाहते हैं, वे यह नहीं समझना चाहते कि भारतीय संस्कृति और मूल्य पश्चिम की संस्कृति की तुलना में कहीं अधिक। देखिए 31 वर्ड पर मिनट गया है। क्वालिफाइड 31 वर्ड पर मिनट तो बहुत कम करते। हाँ, ये मैं 25 मांगे क्वालिफाइड के लिए, यहाँ पर 31 वर्ड पर मिनट गया मेरा। देखिए 3 हाफ फुल मिस्टेक किए हैं हम। ठीक है, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ।